देखिए, फ्लाइट में बैठने से पहले हम अपनी मर्जी से ही सीट को बुक करते हैं, लेकिन फ्लाइट में बैठने के बाद ये पता चलता है कि असल में वो सीट हमारे लिए सही है या नहीं, क्योंकि कई बार हमारे साथ कुछ ऐसे लोग बैठ जाते हैं जिनकी वजह से सफर का पूरा मजा ही खराब हो जाता है। वैसे में अगर आपको कोई दूसरा पैसेंजर अपनी सीट ऑफर करे तो गलती से भी आपको अपनी सीट चेंज नहीं करनी चाहिए। और मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, ये जानने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए कि अगर फ्लाइट में बैठने के बाद आपको अपनी सीट पसंद नहीं आती और आप एयर होस्टेस से अपनी सीट चेंज करवाने के लिए बात करते हैं, प्लेन में सीट खाली होने के बावजूद एयर होस्टेस आपको सीट चेंज करने से साफ मना कर देगी, क्योंकि उड़ते प्लेन में इधर उधर सीट चेंज करने से प्लेन का बैलेंस बिगड़ सकता है। दूसरा, अगर गलती से कोई प्लेन क्रैश हो जाता है तो ऐसे में बॉडी को आइडेंटिफाई करने में काफी दिक्कत होती है।